हे व्हाट्सअप गाइस, तो आज की वीडियो में मैं दिखाऊंगा कि कैसे सेट कर सकते हो आप किसी भी ऑनर आपकी ऑफलाइन म्यूजिक को या कोई भी नए ट्रेंडी सॉन्ग को एज अ रिंगटोन आपके Xiaomi डिवाइस में, कोई भी Xiaomi डिवाइस में ये वर्क करेगा। पहले आपको क्या दिखाता था, आपको दिखाता था कि ऑफलाइन आप लोकल या फिर ऑनलाइन रख सकते हो कोई भी, बट अभी ऐसा नहीं दिखा रहा। अभी सिर्फ बैक टू डिफ़ॉल्ट, या तो सिस्टम की कुछ रिंगटोन रखिए, नहीं तो नहीं, आप रोते हुए ऐसे मत रहिए। तो इस समस्या को मैं समाधान करने के लिए आपको बता रहा हूँ एक नया ट्रिक। अगर आपने थीम्स को अपडेट दे दिया है तो आपको ये ऐसा ऑप्शन दिखा रहा होगा, अगर नहीं दिया होगा तो कोई बात नहीं। आपको थीम्स को क्लिक करना है, उसके बाद उसकी रिसेंट स्क्रीन को क्लिक करके आपको जाना है। उसके बाद आपको अपडेट पे क्लिक करके आपको यहाँ से अनइंस्टॉल अपडेट कर देना है, बस सक्सेस। उसके बाद आपको जाना है सेटिंग में, देना आपको खोल देना है साउंड एंड वाइब्रेशन। आपको फिर से आना है वहीं पे जहाँ पे आप रिंगटोन सेट करते हो। उसके बाद आपको दिखा देगा चूज ऑनलाइन रिंगटोन एंड ऑफलाइन रिंगटोन। तो यहाँ से आप कोई भी रिंगटोन को सेट कर सकते हैं सिंपली जस्ट फ्यू सेकेंड्स में। तो अगर आपको इस वीडियो में कोई भी पसंद आया, तो मतलब थोड़ा सा भी पसंद आया, तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। बाय, here we go, पिकअप।